ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸਹਿਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈ ਹੈ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁਖ ਪਾਈ ਹੈ ਕਿਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀਅ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਥ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਕਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਹੈ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਹੈ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕੈ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ਼ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮਨ ਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸ਼ਾਸਤਰ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜ ਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ
ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਇ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਆਂ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਵਾਨ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀਅ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁਰੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣੈ ਕੋਏ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਇਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਜੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਭਗਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਅਲੇ ਵਿਲਾਇਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਯੋਗ ਵਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾ ਨਾਉ ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋ ਥਾਉ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੇ ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕੈ ਰੰਗ ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹ ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਉ ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਉ ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਉ ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ ਕਵਣ ਥਿਤ ਕਵਣ ਵਾਰ ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰ ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ ਥਿਤਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ ਰੁਤਮਾ ਹੋ ਨਾ ਕੋਈ ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਾਲਾਹੀ ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾਉ ਜਾਣੈ ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ ਆਗਾ ਸਾਇਆ ਆਗਾਸ ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ ਸਹਸ ਅਠਾਰਹਿ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ਼ ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਹੀ ਆਖੀਐ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ ਏਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆ ਹੈ ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਉ ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਉ ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਉ ਜਾਣੈ ਸੋਏ ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਧ ਅਪਾਰ ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਖ ਸਦਮਾਰ ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਈ ਕੇ
ਜਿਸ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ। ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹਿ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹਿ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹਿ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹਿ, ਏਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹਿ, ਤਾਖ ਨ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇਹਿ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ। ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ। ਸੋ ਦਾਰੁ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰੁ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਨ ਏਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਪਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ। ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨ, ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ, ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਾਂ ਬਲਸੂਰਾ, ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ, ਸੇਈ ਤੁਦਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ, ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ, ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ। ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ, ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ, ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ। ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ, ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮ ਪਦ ਝੋਲੀ, ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ, ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ, ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ, ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦਿ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ, ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ, ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ, ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਏ ਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ, ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦਿ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ, ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ, ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀਵਾਣ, ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ, ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ, ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ, ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦਿ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ, ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦਿ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਭਾਉ ਲੱਖ ਹੋਹੈ, ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ, ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼, ਇਹ ਤੁਰਾਹ ਪਤ ਪਵੜੀਆ, ਚੜੀਐ ਹੋਏ ਕੀਸ, ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ ਕੀ, ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ, ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜ ਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ, ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ, ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ, ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ, ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ, ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ, ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ, ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਨ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ, ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ, ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ, ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ, ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ, ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ, ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਕਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ, ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ, ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ, ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ, ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ,
ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ, ਸਰਮਖਣ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ, ਤਿੱਥੈ ਘਾਟ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ, ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ, ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ, ਕਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂਬਲ ਸੂਰ, ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ, ਤਾਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ, ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ, ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ, ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ, ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ, ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ, ਵੇਖੈ ਵਿਕਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਉ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਉ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਉ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ, ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਏ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਕਰਮ ਹਰ ਮੇ ਏ ਨੀਚ ਕਰਮ ਹਰ ਮੇ ਇਹ ਨੀਚ ਕਰਮ ਹਰ ਮੇ ਇਹ ਨੀਚ ਕਰਮ ਹਰ ਮੇ ਇਹ ਨੀਚ ਕਰਮ ਹਰ ਅਵਗਣ ਸਭ ਮੇਰੇ ਮੇਰੇ ਕੰਚਨ ਨਾਰੀ ਮੈਂ
जियो लुभत है मोह मीठा कंचन नारी में जियो लुभत है मोह मीठा मन अन रस लाया हर मंदर ओड़े खुशी मन अन रस लाया हर प्रभ चितना आई क्यों छूटा मेरे हर राया हर प्रभ चितना
सबको आवाज आ रही है ना, आवाज आ रही है? धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी महाराज के वचन ध्यान से श्रवण कीजिए। कि अगर चौथी में फेल हो जाओ तो फिर से चौथी में बैठ जाएंगे अगले साल। अगर दसवीं में फेल हो जाओ तो फिर से दसवीं में बैठ जाएंगे अगले साल। एक साल व्यर्थ जाएगा केवल। पर गुरु नानक के घर की पढ़ाई, अगर कोई आदमी नाम जप जप कर अमृत वेला संभाल कर सेवा कर करके ये अवस्था प्राप्त कर ले कि उसका दसम द्वार खुल जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। अगर गुरु मेहर कर दे कि उसके रोम रोम में सिमरन शुरू हो जाए, संत की पदवी पर पहुंच जाए, जो रसना से कहे पूरा हो जाए। पर अगर इतना कुछ प्राप्त करने के बाद भी अगर अहंकार आ गया तो फिर से पहली से शुरू करना पड़ेगा, बीच की कोई क्लास नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। सब कुछ करते हुए भी अगर अहंकार आ गया कि मैंने किया, कि मैंने अपनी मेहनत से दसम द्वार खोला, मैंने दिन रात जागा, अमृत वेले जागा, इतना सिमरन किया, इतनी सेवा की, तब मेरे रोम रोम में सिमरन शुरू हुआ, अगर ये अहंकार आ गया मन में, बात खत्म। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बीच की कोई क्लास नहीं। बाबा आनंद सिंह जी कहते थे डर के रहा करो, डर के। कहते थे ये जो पंक्तियां हैं, दे दे सर पे मेरे तेरा हाथ वे, गुरु नानक के हाथ केवल उसी के सर पे आते हैं जो अपना मन नीवा रखते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। नानक। सबकी आवाज नहीं आ रही। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी महाराज के वचन ध्यान से श्रवण कीजिए। आज का जो टॉपिक है बहुत ही जरूरी है। कोई अच्छा काम करने से जिससे अहंकार आ जाए, ध्यान देना, कोई अच्छा काम करें जिससे अहंकार आ जाए, बाबा आनंद सिंह जी महाराज के वचन, इससे अच्छा तू कोई पाप कर ले, कम से कम निम्रता तो आ जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि गुरु नानक पातशाह ने जिसे भी तारा, बड़े से बड़े पापी को तार दिया, सज्जन ठग को, भूमि चोर को, पर अगर निम्रता आ गई तो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर निम्रता आ गई, ढह पड़े चरण पकड़ लिए, माफी मांग ली, तो गुरु नानक ने इतने बड़े बड़े पापियों को तार दिया, सज्जन ठग जिसने हजारों कत्ल किए, हजारों परिवार बर्बाद किए, कितने शराब झेले, पर गुरु नानक पातशाह ने उसे सिर्फ तारा ही नहीं, सज्जन संत बना दिया। क्यों? क्योंकि वो ढह पड़ा चरणों पे।
प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। निम्रता, गुरु नानक के घर की पढ़ाई है निम्रता, गरीबी नम्रता। गुरु मेहर करे, ये दोनों हाथ गुरु नानक के सर पे तब आएंगे जब ये नम्रता हमारे अंदर आएगी। हमें तो सेवा करने का ढंग भी नहीं आता, हमें तो सेवा करने का ढंग भी नहीं आता। ध्यान देना, दास कई सेवादारों को देखता है कि इस प्रकार से बातें करते हैं संगत से कि कई लोग रोकर जाते हैं घर में। घर से बोलिए धन गुरु नानक। क्या सेवा, इससे अच्छा तो तू कीर्तन सुन ले बैठ कर, इससे अच्छा तो तू ना आ, सब गवा दोगे। निम्रता, हाथ जोड़कर बात करनी है झुककर, संगत गाली भी निकाल दे सुना भी दे तो भी हाथ जोड़कर निम्रता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कुछ लेने आए हैं कहीं देकर ना चले जाए। कई सेवादार मेरे पास आते हैं उदास कि फलाने ने कुछ कह दिया, आंखों में आंसू भरे होते हैं, उसने मुझे ये कह दिया, उसने मुझे वो कह दिया। मैंने कहा खुश हो, सारी रात सेवा करके उसने तुझे सुना दिया, अपनी सारी सेवा तुझे देकर चला गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये गुरु नानक के घर की पढ़ाई है, जो झुक जाएगा वो ले जाएगा। बाबा नंद सिंह जी महाराज बड़े कमाल के वचन किया करते थे, कहते थे कोई नेता जीतता है या कोई भी आदमी कुछ जीतता है उसके गले में हार डालते हैं, हार डालते हैं ना, इसका कितनी कमाल की बात है, जीता है पर उसके गले में क्या डाल रहे हैं, हार। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। के समझ ले, मन को समझा ले कि आज जीता है, हारने के लिए भी तैयार रहे। जीत के बाद हार आती ही है, हारने के लिए तैयार रहे। गुरु नानक पातशाह कहते हैं जितन जितन सब कोई आखे, हार के देख फकीरा, जितन दा मुल कौड़ी नाही। उसके दर में दुनिया में होगा पर इसके दर पर जितन दा मुल कौड़ी नाही, हारन दा मुल हीरा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। आओ दो ये पंक्तियां पढ़ें और गुरु नानक से मांगे के सुमत बख्श, ताकि हम जो ये मेहनत कर रहे हैं, अमृत वेले जाग रहे हैं, सिमरन कर रहे हैं, निम्रता आ जाए। क्योंकि निम्रता नहीं आई तो कोई लाभ नहीं। आओ सब मिलकर मांगे। मेरी सी कोई नेक कमा, बाबा नंद सिंह जी महाराज ने संगत से सवाल पूछा, कहने लगे जेतु बड़ा होता है या जित। ध्यान देना कि एक मेडल पड़ा है उसे पाने के लिए लोग भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, जो उस मेडल को जीतता है वो बड़ा होता है या मेडल बड़ा होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो संगत ने जवाब दिया मेडल जीतने वाला बड़ा होता है।
बाबा आनंद सिंह जी महाराज ने सुमत बख्शी, कहने लगे इसी प्रकार गुरु नानक से भी बड़ा कुछ है तो वो है निम्रता, क्योंकि ये निम्रता गुरु नानक को जीत लेती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, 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 धन गुरु नानक देव जी। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, एक बड़ी ही प्यारी घटना है ऐतिहासिक, बहुत बड़ी शिक्षा मिलती है इसमें। एक आदमी बंगाल का जिसका नाम है गौरंग स्वामी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये ऐतिहासिक घटना है तकरीबन 50-60 साल पहले आजादी के बाद की। इतने बढ़िया प्रवचन करता था, इतने गहरे विचार धर्म ग्रंथों के कि हजारों की भीड़ सुनने के लिए इकट्ठा होती थी, जहां से गुजरे लोग अपना सर झुका दें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, जहां से गुजरे लोग अपना सर झुका दें उसके सामने। इतनी गहराई से प्रवचन करता था, वेदों शास्त्रों के अर्थ बताता था कि सुनने वाले ज्ञानी भी हैरान रह जाते थे कि इतनी गहराई, प्रभु ने दिमाग ऐसा बख्शा था। बड़े बड़े ज्ञानी भी उसे सुनने के लिए बैठते थे, जहां से गुजरे लोग अपना सर झुका देते थे, चाहे किसी भी धर्म के हों, कि इतने बढ़िया प्रवचन, इतनी गहरी विचार। एक बार एक नाव में चढ़ा, वो ऐसी नाव होती है जहाँ पर गाड़ियाँ भी चढ़ जाती हैं साथ में नदी क्रॉस करने के लिए, उसके साथ सैकड़ों उसके सेवादार साथ में नाव में चढ़े वो कहीं जाने के लिए। जैसे ही नाव में चढ़े, जितने भी लोग नाव में थे सब ने सर झुका दिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सब ने सर झुका दिए, पर एक आदमी कोने में बैठा था फकीर, उसने उसकी तरफ देखा और मुस्कुराकर मुंह उस तरफ कर लिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब गौरंग स्वामी का ध्यान सबको छोड़कर उसकी तरफ कि इसने सर नहीं झुकाया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब गौरंग स्वामी इतनी ऊंची अवस्था पर ध्यान उसी की तरफ अटक गया, अभी इसने माथा नहीं टेका। थोड़ी देर बाद खुद चल के उसके पास चला गया, कहने लगा लगता है आपने मुझे पहचाना नहीं, आपने मुझे पहचाना नहीं। वो फकीर फिर से मुड़ा गौरंग स्वामी की तरफ, उसकी तरफ देखा, मुस्कुराया, फिर मुंह उधर कर लिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गौरंग स्वामी कहने लगा मैं गौरंग स्वामी हूं, गौरंग स्वामी मुझे सारे स्मृतियां सारे वेद सब कुछ कंठ है, याद है, सारी दुनिया मेरे आगे झुकती है, तुमने सर नहीं झुकाया। मैं गौरंग स्वामी, मुझे सारे वेद सिमरत शास्त्र सब याद हैं। वो फकीर बोल पड़ा
कहने लगा तू दुनिया को उपदेश देता है स्टेज पर बैठकर कि नाम जपो, राम का नाम जपो, राम का नाम जपो, राम का नाम भूलो नहीं। तू कहता है तुझे सारे वेद शास्त्र याद हैं, तुझे तो एक दिन राम का नाम भी याद नहीं रहता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गौरंग स्वामी चुप हो गया। फकीर कहने लगा अपने आप को परख ले, अगर पूरा एक दिन तुझे राम का नाम याद रह गया मेरे पास आ जाना, मैं तेरे पांव पकड़कर तुझे अपना गुरु बना लूंगा। पर अगर नहीं याद रहा समझ लेना तू महापुरुष नहीं महामूरख है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कि लोगों को तो उपदेश करता है कि नाम को याद रखो और तुझे खुद याद नहीं रहता। शिक्षा देने आए थे भगवान फकीर के रूप में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब गौरंग स्वामी चला गया, अपने मन को विचार करने लगा, अगर सुबह याद रहता है दोपहर को भूल जाता है, दोपहर को याद रहता है रात को भूल जाता है। परेशान हो गया, परेशान हो गया कि अपने आप को इतना ऊंचा समझता था, जब अपने मन को देखा समझना शुरू किया अपने आप को तो मन अहंकार से निम्रता में आ गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगे इतिहास में लिखा है गौरंग स्वामी ने प्रवचन करने बंद कर दिए कि मैं इस लायक नहीं कि मैं प्रवचन करूं लोगों को, मैं उनसे कहता हूं कि राम का नाम याद रखो और मुझे याद नहीं रहता, क्या असर होगा लोगों पर मेरी वाणी का। प्रवचन करने बंद कर दिए। 2 साल बीत गए। 2 साल बाद जब वापस उस नाव से सफर कर रहा था बड़े बुझे हुए मन से, वही फकीर बैठा है उसी कोने पर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गौरंग स्वामी ने उसे देखा, दौड़ कर गया, उसके चरण पकड़ लिए। कहने लगा आप सही कहते थे, मैं महापुरुष नहीं महामूरख ही हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उस फकीर ने अपने दोनों हाथ उस गौरंग स्वामी के सर पर रख दिए। सात संगत जी, जैसे ही दोनों हाथ सर पर रखे गौरंग स्वामी के हृदय में राम नाम की धुनी लग गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिस चीज को पाने के लिए तड़प रहा था वो सिमरन अंदर शुरू हो गया। और फकीर ने कहा गौरंग स्वामी बात ये नहीं थी, पता है राम का नाम तेरे हृदय में प्रवेश क्यों नहीं कर रहा था, क्योंकि तेरे हृदय पर अहंकार की मैल चढ़ गई थी कि मैं गौरंग स्वामी, मुझे हजारों लोग सुनते हैं, हजारों लोग मेरे आगे सर झुकाते हैं। प्यार से बोले धन गुरु नानक। अब जब तेरे अंदर ये नम्रता आ गई है कि मैं कुछ भी नहीं मैं महामूरख हूँ, अब निरंकार ने तुझ पर कृपा कर दी, ये राम नाम की धुनी तेरे अंदर से तब तक खत्म नहीं होगी जब तक फिर से अहंकार ना आ जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। साथ संगत जी एक तत् है, तत् मस्कीन जी वचन किया करते थे, चाहे कहीं भी चले जाओ, कहीं भी कुछ भी करो कोई बात नहीं, संगत में आ गए गुरु की संगत में, गुरु की हजूरी में, तो अपना अहंकार अपना ओहदा अपना पद जहाँ पर जूते उतारते हैं वहाँ छोड़ कर आया करो अगर कुछ लेना है तो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस धर्म में जोली सिर्फ उसकी भरती है जो खाली होकर आएगा, जो भर कर आएगा कि मैं कुछ हूँ वो कुछ नहीं ले सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। आओ तो पंक्तियाँ पढ़े। मैं मछली ते तू है पानी, मैं मछली तू है मर जाएगी तेरे बिन निमान, ओ मर जाएगी तेरे बिन निमान, तड़प तड़प के निकलेगी जान वे, तड़प छड़ी न मेरा साथ वे दे दे, सर पे मेरे तेरा हाथ वे, बाबा नानक दुखी याद नाथ वे दे दे, सर पे मेरे तेरा हाथ वे।
हैं हम सभी होती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सुबह 3 बजे नींद खराब करके कोई अपने आप नहीं आ सकता, जब तक गुरु नानक ना बुलाए नहीं आ सकता। आप सब लोग आते हो, ये बहुत बड़ी दाद दी है गुरु नानक ने आपको, क्योंकि मैं तो सिर्फ आपको बेनती कर सकता हूँ आओ, सुबह उठाने घर में नहीं आ सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। शाम को भीड़ इकट्ठी करना बड़ा आसान होता है, अमृत वेले केवल वो आ सकते हैं महापुरुषों के वचन जिसे गुरु नानक बांह पकड़ के उठाए, क्योंकि कल युग सबसे ज्यादा जोर उस वक्त डालता है। हॉस्पिटल में जो मरीज भी तड़प रहे होते हैं ना सारी रात, 3 बजे वो भी सो जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब इतनी बड़ी दात गुरु ने बख्श दी, रात को जागते हैं, पर कहीं इसका अहंकार हो गया। 10 लोगों के बीच में बैठे हूँ, भाई मैं तो सुबह अमृत वेले जाता हूँ। प्यार से बोले धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी महाराज के वचन एक बार कह दो सिर्फ, लोगों के बीच में बैठकर होशियारी मार दो कि मैं सुबह उठकर जाता हूँ 3 बजे, अगले दिन ही नहीं उठ पाएगा। प्यार से बोले धन गुरु नानक। बुल्ले शाह इस बारे में बहुत प्यारी बात कहते हैं, बहुत ही प्यारी। ये बुल्ले शाह के लफ्ज हैं, मेरे नहीं, थोड़े सख्त भी हैं, किसी को बुरा लगे तो उसकी माफ़ी पहले ही मांग लेता हूँ, पर सुनिए क्या कमाल की बात कही है बुल्ले शाह जी ने। राती जागे शाह सदावे, कि रात को जागता है अमृत वेले और अपने आप को कुछ समझता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। राती जागे शाह सदावे, पर रात नु जागन कुत्ते तैथी उत्ते। बुल्ले शाह जी कहते हैं रात को जागता है और अपने आप को कुछ समझता है, तो रात को तो कुत्ते भी जागते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और वो भी तेरे से पहले से जागते हैं, तू तो सोकर उठता है ना, वो जागते ही रहते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आगे क्या कहते हैं बुल्ले शाह जी। राती पौंकण बस ना कर दे, फिर जारणिया विच सुत्ते तैथी उत्ते। तू तो थोड़ी देर सिमरन करके सो जाता है, पर कुत्ते सारी रात भौंकते रहते हैं फिर तेरे से ऊपर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तू गरम गरम नरम नरम बिस्तर में जाकर सोता है, वो पत्थरों पर जाकर सोते हैं तेरे से ऊपर। बुल्ले शाह जी समझा रहे हैं इस बात को गलत ढंग से मत लेना, यहाँ पर रात को जागने से मना नहीं किया गया है, जाग कर अहंकार करने से मना किया गया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ध्यान से श्रवण कीजिए। यार दबुहा मूल न छट दे, पावे मारो सौ सौ जुत्ते तैथी उत्ते। कहने लगे बुल्ले शाह कि यार दबुहा मूल न छट दे, पावे मारो सौ सौ जुत्ते। कुत्ते का मालिक उसे 100 जूते मार दे, मालिक का डर नहीं छोड़ता, हमें गुरुद्वारे में कोई 2 लफ्ज बोल देना, कहते हैं कल से गुरुद्वारे नहीं आएंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जबकि मालिक ने कुछ नहीं कहा, सेवादार ने कहा, कह देते हैं कल से इस दरबार में नहीं आएंगे, वहां जाएंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बुल्ले शाह जी कहते हैं कुत्ते तेरे से अच्छे, कम से कम अपने मालिक का डर भी तो नहीं छोड़ते। आगे श्रवण कीजिए, आगे की पंक्तियां कमाल की है। बुल्ले यार मना ले नहीं तो बाजी ले गए कुत्ते। महापुरुष इस पंक्ति का अर्थ समझाया करते थे, उठो अमृत वेले। इस पंक्ति का अर्थ ये है, बुल्लिया उठ यार मना ले। अगर तो तू अमृत वेले उठा है, देखिए अमृत वेले वो लोग भी उठते हैं जो ट्रेन पकड़कर काम पर जाते हैं,
अमृत वेले कचरा उठाने वाले भी उठते हैं, अमृत वेले गलत काम करने वाले भी चोर भी उठते होंगे। बुल्ले शाह कहते हैं, अगर तू अमृत वेले उठा है तो तूने यार को मनाने के सिवाय कोई भी काम किया। कहने का भाव, सिमरन के सिवाय, सेवा के सिवाय कोई भी काम किया कोई भी, तो बाजी ले गए कुत्ते। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। अगर उठा है तो उस समय को संभाल। मुझे महापुरुषों ने एक बार टोका था, मैं नांदेड़ में था, अमृत वेले का समय था, कोई किसी मित्र ने मेरे से कोई बात की, मैं हंस पड़ा। महापुरुष आए वहां पर, मुझे बहुत ताड़ना की, तकरीबन 15 साल पहले की बात बता रहे दास, ताड़ना की कि अमृत वेले का समय है, एक एक सेकंड कीमती है, सिमरन में व्यतीत होना चाहिए और तुम हंस रहे हो। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। ये कीमती समय है कि हीरे देकर भी ये एक सेकंड नहीं खरीदा जा सकता। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। निम्रता गुरु नानक के घर की पढ़ाई। ये एक दो पॉइंट्स और लेके 5 मिनट में समाप्ति। आओ दो पंक्तियां पढ़े। बाबा नानक दुखी याद नाते वे देते सर पे मेरे तेरा हाथ वे। देव जी जोर से, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक देव जी, धन मेरी सी कोई नेक कमाए मैनू दर तेरे ले आए, मेरे अपने बिछड़ गए साथ में दे दे सर पे मेरे तेरा हाथ वे। बाबा नानक दुखी याद नाथ वे दे दे सर पे मेरे तेरा हाथ वे। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। पांचवें गुरु नानक, गुरु अर्जन देव जी महाराज के समय की घटना सत्संग। पांचवें गुरु नानक, एक सिख उनके पास बार बार आता है कि मुझे अपना शिष्य बना लो। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। एक आदमी बार बार आता है कि मुझे अपना सिख बना लो, शिष्य बना लो। गुरु अर्जन देव जी महाराज कहते हैं, भाई ये सर का सौदा है, सर का। ये सिक्की की दात, शिष्य की दात सर देकर मिलती है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। वो कहता है, ऐसे कैसे हो सकता है, ऐसा कोई सिख है
जो आपके लिए अपना सर भी दे दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु अर्जन देव जी महाराज ने उसे एक चिट्ठी दी, कहने लगे ये चिट्ठी फलाने गांव में मेरा एक सिख रहता है उसे दिया। ये चला गया, जाकर देखा टूटी फूटी झोंपड़ी में रहता है, कुछ सामान है घर में। उसने दरवाजा खोला, चार पाई पे बिठाया, चिट्ठी पड़ी। चिट्ठी में लिखा था, चिट्ठी देने से पहले सिख ने कहा कि गुरुजी ने कहा है 100 रुपया लेकर चिट्ठी देनी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 100 रुपया लेकर। अब उस सिख के पास 100 रुपये थे नहीं। मैं बहुत शॉर्ट में आपको बता रहा हूं क्योंकि समाप्ति करनी है 5 मिनट में। 100 रुपया लेकर चिट्ठी देनी है तो उस सिख ने अपनी झोंपड़ी अपना सारा सामान बेच दिया, क्योंकि गुरु की चिट्ठी गुरु का हुक्म मिल जाए, और वो चिट्ठी खरीद ली, 100 रुपये उस सिख को दे दिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब चिट्ठी खोली, चिट्ठी के अंदर लिखा था 500 रुपये लेकर लंगर की सेवा के लिए अभी आ जा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब ये सिख सोच रहा है सारा घर भर बेचकर 100 रुपये मिले, गुरु का हुक्म है 500 रुपये लंगर के लिए चाहिए। इसके मन में ये नहीं आया कैसा गुरु है कि इतना तक नहीं जानता, मेरे पास पैसे नहीं हैं, मन में ऐसा ख्याल नहीं आया, दुविधा नहीं आई, सोच में पड़ गया, विचार कर रहा है। उस सिख को रोक के रखा कि मैं पैसों का बंदोबस्त करता हूँ। उसी वक्त बाहर ढिंडोरा पिटा जा रहा है, क्या एक पहलवान है जिससे कोई लड़ता नहीं, कोई लड़ने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि जो भी लड़ता है मर जाता है, बचता ही नहीं। इनाम रखा है कि कम से कम हारो या जीतो जो इससे लड़ेगा उसे 500 रुपये इनाम मिलेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये सिख वहाँ पहुँच जाता है, दुबला पतला सिख, वो पहलवान तगड़ा, और उस पहलवान का नाम सुखमनी साहब जी में आया है बाणी में, मस्कीनिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये अखाड़े में उतर जाता है अपना नाम लिखवा कर। पहलवान देखता है कि इतना मरियल सा आदमी, दुबला पतला, एक थप्पड़ मारूंगा मर जाएगा, यहाँ पे कैसे आ गया। उसके पास गया, कहने लगा भाई तू क्यों मरने आ गया है। कहने लगा मेरे गुरु का हुक्म है 500 रुपये लंगर की सेवा के लिए चाहिए, मैं चाहे मर जाऊं पर ये 500 रुपये वो जो सिख बाहर खड़ा है उसे दे देना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मस्कीनिये ने सोचा कि अपने गुरु के लिए मरने के लिए तैयार है, वो गुरु कैसा होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो मस्कीनिये के मन में दया आ गई, इतना बड़ा पहलवान होते हुए जिसका नाम का डंका बजता है, उसने उस सिख से कहा थोड़े से दांव पेच खेल कर मैं गिर जाऊंगा तो मेरे ऊपर सवार हो जाना और मैं हार मान लूंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरी पीठ नीचे लगा लूंगा मैं खुद। मस्कीनिये ने यही किया, जानबूझकर हार गया, अपनी पीठ नीचे लगवा ली और उस सिख को जिता दिया। सारे गाँव में, सारे राज्य में मस्कीन जी मस्कीन के नाम की थूथू होने लगी। कहने के इतना बड़ा पहलवान हार गया, पर मस्कीनिये को कोई गिला शिकवा नहीं। उसके मन एक ही जगह अटका हुआ है कि वह गुरु के दर्शन करूं कि कैसा गुरु है जिसकी वजह से सिख अपनी जान देने के लिए तैयार है। उस सिख के साथ वो मस्कीनिया पहुंचा गुरु अर्जन देव जी महाराज के पास। गुरु अर्जन देव जी महाराज उस वक्त सुखमणि साहब जी की वाणी की रचना कर रहे हैं, और उन्होंने जैसे ही मस्कीनिये को देखा ये पंक्तियां उच्चारण की। सुखी बसे मस्कीनिया, सुखी बसे मस्कीनिया, आप निवार तले बड़े बड़े अहंकारिया, नानक गर्भ गले। गुरु अर्जन देव जी महाराज ने उस पहलवान का नाम श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी में दर्ज कर दिया वाणी में। आज जब हम उन्हें माथा टेकते हैं तो मस्कीनिये पहलवान को भी माथा टेकते हैं, क्यों? सुखी बसे मस्कीनिया, गुरु अर्जुन देव जी ने वर दे दिया तो सुखी बसेगा, क्यों? आप निवार तले जान बूझ कर तू हार गया, निम्रता में आ गया, अहंकार नहीं किया। और आगे पंक्तियां कहते हैं, बड़े बड़े अहंकारिया, दुर्योधन रावण जैसे लोग आज भी गर्भ में गल रहे हैं, बड़े बड़े अहंकारिया, नानक गर्भ गले। पर मस्कीनिया तू सुखी बसेगा क्योंकि तूने अपना मन निवा कर लिया। प्यार से बोले धन गुरु नानक। गुरु नानक के घर की पढ़ाई साथ संगत जी निम्रता। यहां पर झोली केवल उसकी भरती है
चाहे कितना भी नाम जप लो, कितनी भी सेवा कर लो, अच्छे काम कर लो, अगर उसका अहंकार आ गया कोई लाभ नहीं। इसलिए गुरु नानक के घर की पढ़ाई बाबा बनंद सिंह जी वचन किया करते थे, मांगा करो बार बार, बार बार मांगा करो अरदास में, अरदास में ये मत मांगा करो धन दे दे दुकान चल जाए, ये सब तो यहाँ पर आने से वैसे ही मिल जाता है। बाबा आनंद सिंह जी महाराज के वचन, अरे संगत के चरण धूड़ी लेके माथे पे लगा लो, चरण धूड़ी लेके दुकान पे जाके डाल दो, ये 9 निधियां 18 सिद्धियां तो वैसे ही बरकत पड़ जाएगी घर में। गुरु से मांगना है तो बड़ी चीज मांगो, और सबसे बड़ी चीज है निम्रता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब माथा टेकते हो तो माथा टेकने का मतलब पता है क्या होता है, कि गुरु मेरी मत तेरे आगे तू अपनी मत भर दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु मत दे दे मन मत हर ले, गुरु मेहर करे ये निम्रता की दात हम सबको बख्शे, हम सबको। कहीं मैं भी स्टेज पर बोलते बोलते ऐसे ही ना मर जाऊं, मेरे लिए भी अरदास करना कि जो शिक्षा दे रहा हूं उस पे खुद भी चलूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आओ दो पंक्तियां पढ़ें फिर समाप्ति। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक देव जी, सर पे मेरे तेरा हाथ है।
बाबा बाबा नानक दुखिया दे नाथ वे दे दे सर पे मेरे तेरा हाथ वे। पातशाही दसवीं कवियो बाच बेनती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब है कर तारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब बैरन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें चाट कोई और ना क्या जो पर जाओ सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है चुन चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नुवरी है पूजो सदा हमारे पछा यस तुझ जो करियो रचा राख लियो मोए राखण हार साहिब संत साहिब प्यार दीन बांध दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर विषण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जमन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जमन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जमन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छनि उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिने आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान कट कट के पट पट के जान जब उदकर्ष करा कर तारा प्रजा तर्त तब दे अपारा जब अकर्ष करतो कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब धार आप आपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभ ताका मूढ़ उचार तुभेदा को पेव न पाप तुभेदा ताको कर पान अनुमान महा मूढ़ कच भेद न जान महान देव को कह तु सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती तो पिन पिन तो तुमरा लखा न जाए पसारा कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा प्योरा कई कोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा अब बैठा सपट प्यो संक्रिय बैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंबव अब रक्षा मेरी तुम करो करो दुष्ट जिते उठवते उत पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तव सरणी परे के दुष्ट दुख तो हव मरे उर्ख जवन पग परे तिहारे इनके तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार ते है आके काल निकटने है रक्षा होई ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्ट संजाय निहरो आके ताप तनक मोहर और तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोग ते रहा खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोग ते ले ओ बचाई खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारी
सर्व टोर मोसाय दुष्ट दुख ते ले ओ राम कली महला तीजा नंद क्यूंकार सतगुरु प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया रग तन परिवार परियां शब्द गावने आईया कहे नानक आनंद हुआ सतगुरु मैं पाया हर नाल रतु मन मेरे दुख सब विसारना सब नांग समरथ स्वामी सुख मनो विसारे साचे साहिबा क्या नहीं करते रहे सदा सिफत सलाह तेरी नाम मन वसावे कहे नानक सच्चे साहिब क्या नहीं कर तेरे सच नाम मेरा आधारो कर शांत सुख मने आयुष्या जिन इच्छा सब पूजाइया कहे नानक सुनो संतो सब तरो पे आरो सच नाम मेरा आधारो वजे ते काल खंड कुमारिया कहे नानक तैसो अत कर पार ब्रह्म प्रपाया त्रि सगले सूरे संत सजन पै सर से पूरे गुर के जान सुनते कहते पवित्र सतगुरु रहा पर पूरे वाजियन हद तू जी आनंद सुनो वड पागियो सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तरत महत दिवस रात दो दाया खेले सगल जगत चंगियाईया बुरियाईया वाचे धर्म हदूर करमी आपो अपनी के नेड़े के दूर जिन्नी नाम ते आया गए मुसकत काल नानक ते मुख उजले केती छुटी ना भुला चुका दिखी मां बख्शनी फतेह बुलाओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह
ਰੱਬ ਹੈ ਦਿਸਦਾ ਤੀਰ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਹੈ ਦਿਸਦਾ ਸ਼ਿਵ ਦਾ ਤੂੰ ਅਵਤਾਰਾ ਤੀਰ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਹੈ ਦਿਸਦਾ ਸ਼ਿਵ ਦਾ ਤੂੰ ਅਵਤਾਰਾ ਤੀਰ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਹੈ ਦਿਸਦਾ ਸ਼ਿਵ ਦਾ ਤੂੰ ਅਵਤਾਰਾ ਤੀਰ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਹੈ ਦਿਸਦਾ ਸ਼ਿਵ ਦਾ ਤੂੰ ਅਵਤਾਰਾ ਨਿਧਾਨ ਹੈ ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤਾ ਹਜ਼ਾਰਾ ਮਿਲਦੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਰ ਤੇਰੇ ਗੁਣ ਗਾਂਦਾ ਸਾਰਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਤੂੰ ਹੀ
ਸਤਸੰਗ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਸੁੱਖਾ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਰਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਰਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਰਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਰਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਰਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਰਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। Oh.
शिव जी सदा जय गुरु जी की।